दोस्तों, अपना घर बनाना हर इंसान का सपना होता है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि एक खाली जमीन पर पूरा घर कैसे तैयार किया जाता है? आज हम आपको कदम दर कदम पूरी प्रक्रिया सरल भाषा में समझाएंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखें। घर कैसे बनता है? एक योजना और रूपरेखा तैयार करना। सबसे पहले घर की पूरी योजना बनाई जाती है। कितने कमरे होंगे, रसोई कहाँ बनेगी, स्नान घर और शौचालय कहाँ होंगे, दरवाजे, खिड़कियां और सीढ़ियां कहाँ लगेंगी। इसके बाद अभियंता, इंजीनियर इस नक्शे को जांचकर स्वीकृति देते हैं। दो जमीन पर निशान लगाना, लेआउट। खाली जमीन पर घर की लंबाई चौड़ाई नापकर चूने या धागे की सहायता से पूरा नक्शा जमीन पर उकेरा जाता है। यही तय करता है कि दीवारें कहाँ बनेंगी और नींव कितनी चौड़ी होगी। तीन नींव खोदना घर का सबसे महत्वपूर्ण और मजबूत भाग। नींव पहले गड्ढे खोदे जाते हैं। नीचे पत्थर, गिट्टी और सीमेंट मिश्रण कंक्रीट भरा जाता है। खंभों के लिए लोहे की छड़ें, स्टील रॉड खड़ी की जाती। चार खंभे और बीम बनाना, लोहे की जाल रीइंफोर्समेंट तैयार की जाती है। फिर लकड़ी, लोहे की तख्तियों से सांचा, शटरिंग लगाकर उसमें कंक्रीट भरा जाता है। यही ढांचा पूरे भवन को मजबूती देता है। 5 ईंटों से दीवारें खड़ी करना। खंभों के तैयार होने के बाद ईंट और गाढ़े सीमेंट रेत मिश्रण से दीवारें बनाई जाती हैं। बाहर की दीवारें मोटी, अंदर की दीवारें अपेक्षाकृत पतली। 6 छत डालना, स्लैब बनाना। छत के लिए ऊपर फिर से शटरिंग लगाई जाती है। उस पर लोहे की जाली बिछाई जाती है और बाद में कंक्रीट डाला जाता है। यह छत पूरे घर का भार संभालती है। 7 पलस्तर और फर्श का काम। दीवारों पर भीतर और बाहर पलस्तर किया जाता है। फर्श पर टाइलें, संगमरमर या साधारण सीमेंट फर्श जो भी चुने लगाया जाता है। 8 बिजली तथा पानी की व्यवस्था। इस चरण में तार बिछाना, स्विच बोर्ड लगाना, पंखों, बल्बों और एसी के बिंदु तैयार करना, पानी की पाइपें, नल फिटिंग, निकास पाइप सब लगाया जाता है। 9 दरवाजे और खिड़कियां लगाना। लकड़ी, एल्यूमीनियम या यूपीवीसी से बने दरवाजे और खिड़कियां लगाई जाती हैं। 10 रंग रोगन जा, स्नान घर की फिटिंग। ये सभी कार्य सबसे अंत में पूरे किए जाते हैं। एक एक आपका घर तैयार, अंत में सफाई करके पूरा घर रहने योग्य बन जाता है। दोस्तों, घर बनाना समय, धैर्य और सही जानकारी का काम है। उम्मीद है इस वीडियो ने आपको पूरी प्रक्रिया आसानी से समझा दी होगी। और भी उपयोगी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अगली रोचक जानकारी के साथ।